पकड़ा। कैसे तोर जवानिया लड़बड़ात रे? दवाइया खाए तो वैसे कहाँ ले दवाइया? कोई घोम घोम रखती रही। उठ सारे उठ। कौन है? अब तू है का? अबे तक सोते है सारे खेत गोड़े रे। कौन आला खेतवा गोड़ा है? वो गोना है हमें वाला जे खेत गोड़ा है। ठीक बजा से आजो जा। और तनी क्या करा था? बस ऐसे बैठा है। तई कहाँ जाते? अरे यार बाबू सोवत रहे, उठाए गए जाते खेत गोड़े। कब से तई खेत गोड़ जाते? अरे यार जाना था, घरे वाले जबरदस्ती करा थे, गोड़े पढ़वे करे। घर वाले दिमाग खराब कर लेथिन यार। ओहो, तोहरो दिमाग खराब हो जात। हम जानते तहार के भी दिमाग खराब होता है। हला दुई पाती खा तारा हो जाए दिमाग सही। अरे यार तनी ये बतिया तो सी कहबे रहे जाना, लेकिन बोल ना पावत रहे। हाँ, सब तुम अच्छी बात से जाना। हाँ कैसे चक्री आवत आई? सराव की जनता नहीं कहाँ सुरती है। कहाँ है? चिनौठी देख के तोके मालूम चलत हो कहाँ है। ले तू है बताऊबा, तू तब जाना। हाँ, ते काल गए हैं हम जापान। अच्छा हुआ ले जाए का? तब का ई जाने हाँ ई सुरती में भाई बड़ा ताकत बे। सही कहा था भाई, बहुत हाँ। मजा आया, जान ले। एक दिन जो खाई लेते ने हाँ 4 दिन नशा रहा थे। सही में? तब का अच्छा तो हम कमाओ का करे जाते रहे। भूल गए का? हाँ अब वही तो चढ़ गई क्या? लागत बा महू के। कई खेत गोड़ जात रहे ने। सही में? हाँ, भुलाई के जा तोर बाबू बिगड़े हैं जे तई खेत गोड़ जे। जा फिर भाई। पैसे जरूर याद है बे। बैगन चल गई है। अरे अरे मोरे माई मजे टाइम हो गया महू सो गए। सरवा ये तो खेत गोड़ गया बे। एक बेसा खेत 4 घंटा बिताई वाला बे। कहाँ रही गवाई? कहाँ सरवा रही? चली देखी सरवा बे कोड़ी न पायसी। अरे सरवा इतमान बताओ ना भाई, कैसे करे कुछ काट पीट लेहस का। ए भैया सचिन, ये सचिन, हाँ वो कुछ काट पीट लेहस का है घसिया में सोवत है। उस काटे ना जा तो सोवे ना जा, मैं सोई गए। सरवा पगला बोले ते घसिया में सोवत है रे। खेतवा गोड़े का है? अबे कहाँ तो सोई ना जा, मैं सोई गए। है तोरी घर चल फरगोवा सराउ ना है तो कैसे चक्कर आवत रे? सोई ना जा। और ये सरवा घसिया हमके कौनो चीज काट वाट ले का। चल घरे चल। अरे बाप रे। अरे यार आप तो बस ये ना बाबू पूरा जान जाते नहीं। सरवा सुरती किया जे चढ़ गई हमारे, जाती मैं घरे अब। अरे कुकुरिया रड़वा मारे तनवा। अरे गदहा ढोल बजावई बेलची गावई गनवा। कुकुरिया रड़वा मारे तनवा। अरे कुकुरिया रड़वा मारे तनवा। का बेटवा क्या करत है? कुछ ना, इसे बैठक बाजी बाटे। तोहरे बताओ ना कहाँ गवा? सर वही सोवत हो कजनी का सरवा खाए पी लेब ने। अच्छा, दिन भर सरवा सोवत बाट। ऊ का खाए हम नहीं जानते है का खाए पिए बे। कहा थे का कुछ ना है दादा, कुछ कहा ना है। हाँ, वो नींद हाय लग गई होए। बताओ कहाँ बाबू? वही सरवा घर में कहती। अच्छा हाँ तय किधर टोका हेरे आई है का? हाँ, बस वैसे घूमे टहरे आ गए रहे। वही कहती बात जो मिल ले। ठीक, हाँ वहाँ कहती बे। वही बाने। हाँ वहाँ कहती पत्थरों मोलरा हो। मेरे प्यार को तुम भुला तो न दो।
कुछ ना बे सोवत रहे थे, पता नहीं काल का खियाई दे। सारे सुरते तो के कहत रहे ना, एक दिन खाए 4 दिन नशा रहा था। लेकिन बहुत मजा आए ले का। हाँ ले तही दे रच के नहीं बनाओ बनाओ तहन बनाओ। है रे खाए मन नहीं भले ओके तो खाई खोई ले खाई ए बनाए रच के ले बनाई खाई दे, तब ना बनाओगे तो खुद ही बनाए। अच्छा रुक अच्छा आओ कहीं दोस्त बनकर दगा तो न दोगे, कहीं दोस्त बनकर दगा तो न दोगे। सुरती खा सुरती खात बे? हाँ सरवा कहाँ खात बा? वही जहाँ तू ओलारे हाओ का जहाँ सोवत है। रुक रुक रुक, तू सही चल फिर, रुक रुक रुक। हाँ चल चला सही से बता, झूठ नहीं बोलता है? नहीं दादा हम झूठ बोला। चल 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 आओ, चल हाँ, देखिए। चल। घड़ी कटती नहीं। देखा सुरती लगा रहता है। ये भगवान क्या जुल्म है। अबे तहन तक दग गया ना हमका। सुरती खाते रे? तो सुरती खाए कुमार बा? बाबू यही दे हमका। अरे तो सुरती दे है? अरे दादा तो रे अपन चुनौटी नोटी पकड़, अपन चुनौटी। देखा था दादा हम क्या देते। अरे अरे पर भरोसा ही नहीं होता है। अबे हम तोरे लगा रहे ने। हाँ इतना सारी लड़कियां बात है, तो सारा सुरती खाते हैं। अब आए हम सोवत रहे यार, हमका सुरती दग गवा है। मुँह हम डाल दे तो सारे तहरा में खावे सुरती। ना है बाबू चुनौती हम कहते, चुनौती हम कहते। अरे सर ना है तो सुरती खाए बिता उमर बा, सही लड़किया बे। तो एकरे संगे रहा जिन करे बेटवा बही पार कई दे। हाँ दादा इन मारे जो सोचे गोल कोटल कैसे यार सोवत दोपहर में जो गोल कोटल नहीं रहा। जाट है। सर ने हरामी लड़किया हो गया है, एकरे संगे रहा जिन। हाँ दादा सही कहा है। हाँ नहीं खराब कई दे तो का। जाना दादा काल हमारे सतवा घूमत रहा हाँ। आज जब तू कहा सोवत तो हम सोचते थे काहे आज सोवती। भाई तो वहाँ दिना तबे लागत सुरती उरती खाए रहा, घसिया में सोवत रहा। हाँ अबे वो लड़का है तब सुरती उरती खा लिया सही नहीं पावत जाना। नहीं उनका हम 4 दिन हम सुधार दे भाई। हाँ बड़ी मार मार कहाँ जात रहते? बस ऐसे आए रहे घूमे जात रहे वहाँ फुटबॉल होत ना वही खेले जात रहे। हाँ जो तब जो ओकरे संगे रहे जिन तय। हाँ अपने रहा। अरे सरवा ये सरवा खांसी आवे लगी, जाए रची की जमन दवाइया रखे है पी ले, बिना पिए हम जी न पाओ। जाए देखी कहाँ बा होत रची 2 घूट मारी सही हो जाए वही अपने आप। दवाइया तिही में रखे है। अरे मोरे मायरे रच का और बची। अरे मोरे माई केस तू खोखी राम जाबू न का बाबू का खोखिया बता। अरे बेटवा का बताई नटैये जाम पकड़ ले हमरे खोखी आवे लगी। कैसे महाकर के लचिया? उ दवाई पियत रहे न, उ दवाई है तरंग। हाँ तरंग नहीं ब्रांड है, एक ये पियत में खांसी की दवाई आई। कौने मेडिकल प्लेयर है? वो वहाँ संतोष वाला प्लेयर है। ईद मिलबे ना का अंदर हमका भेजे रहे। नहीं मिलत है एक तो ऐसे तो सी मतलब नहीं बे। हमारे खोखी आवत बाटे देवा का पी ले महू। जो दवाई ले जो महू दे आराम मिल जाए ना। भाग पहले यहाँ से। जाए गया एक खुराक। नहीं जो दवाई चोट ले भाग जा दिन दे। ये सारे लड़कियां कजनी कहाँ से आई है भाई? एक बताई दी कि दारू है जो सब चेक करे लागे नहीं सरवा यो चीखे लागे भैया नेका जाए जहाँ से ले रहे वही धाई दे। अरे राम रे बाबू कितना पुरान खोखी रे, उनका पटाई गए। अब का जाए झूठे पैसा खर्चा करे। जाती महू बबुए के मार ले भाई, हमारा खोखी आराम मिल जाए। बाबू सोई गया है, चाहते नहीं के दवाइया महू पी ले आराम मिल जाए हमारा। कैसे ऊपर बैठा है रे? खटिया बैठा है। खटिया सार हम खटिया दिखाते हैं तो का ए गोड़ो बगल खड़ा। कैसे तोर जवानिया लड़बड़ात रे? दवाइया खाए तो वैसे
कौन दवाई दे है? कहाँ ले दवाइया? ओए झोंकोम रखी रही। फूलकवा में? हाँ अरे सर दवाई नहीं रही रे। सब कह रहे बाबू तू क्या खोखे की दवाई है गए मेडिकल बंद रहा है चला सोरे वाली दवाइया वहाँ पी ले। अरे सरवन वही तक मेरे सरवन दारू रहा न रे। का है सरवन है तो किरत भर लोभ के दरियावे में मेहान होखती आज राजा जी के कोरवे में जवन होखती आज राजा जी के कोरवे में जवन होखती ऐसे मंगवा कुल उल्टा सीधा है। मौलवा सार तो का उल्टा देखा तो जब नशा भाई तोरे उल्टा सब वहाँ से एकरे का होई बता कैसे आओगा बकत अरे बेटवा का बताई ओ खेतवा कौन अलग चल सारे शांत रहो का भाई तेरे को काट ले का काटे नाई बाटे हमारे खांसी ये नाई आवत रही तो हरे खांसी अगर एकरे थोड़ी आवत रही हां करे भाई पूरा खेत गोड़ दे देखत आओ बाऊ बकत बाटे ई कहा खेत पूरा खेत गोड़ जब खेत गोड़े राहत नाई सार गोड़ पाए दरुइया हमार वाला कुल पी जाए सी का बात है दरुइया हमार वाला कुल पी जाए सी दारू पी लेबे वो हमारे लगाए आए ओहे खसिया आवत रहा हम के रची मार दे महुआ वाली अच्छा खसिया जी का आराम मिलत है तब से कि हमारे लगा पहुंच जाए पूछत कहा बाबू ही का हुआ है तो हम कहे एक लड़का है का बताई अच्छा हम कहा होगा हम एक कहे ना ई खांसी दवाई है अच्छा खांसी दवाई बता रहे हैं काहे हमारे खांसी है हमके जे चोरी दवाई ले ले और एक कह के हम पिए खाए रहे जाने ये खटी जब सोई गे तू अपन खांसी सही करत रहे और इस सरवा तब से लौटे ने वो अपन खांसी सही पूरा सरवा हम खम होवे खाली कई दी वैसे तो है करे चश्मा कैसे करिए करके देखा अरे नीने हम उबियाई गवा है सरवा एक लगे हम काम साई रहे लेकिन अभी खुद ही साथ पी के बैठा बाटे बाबू का उल्टा बैठा चुप ते सौ तब तोर नशा उतरे सौ कर इनका ना हम परदेश से भेज तब छोड़ा इनका अच्छा कारण ये ऐसे कैसे परदेश जाए नशा उतरे इनका काल हम टिकट तू किधर आए रहे ये लगे आए रहे ऐसी काम रहा ऐसी सब कौन काम है सारे का संग छोड़ दे बड़ा हरामी निकल गया वैसे मूवी आई गया है का बताई इनका हम किथा बड़े आए रहे अब आए रहे अपने जुआर से हम आए रहे हम कहे कुछ जुआड़ हो जाए हमारे अमल लगी रही सुरती उड़ती मिल जाए हाथ ही लेकिन देखा थे सर पी के बैठा बाटे ओलरा बा आऊ बाऊ बक्कत बा अब इनसी बताई कोनो मतलब निकले अभी सार बुत भा बाटे का तो उधर मोहना का सोचत है रे का तो उधर सोचत है एक सरबक देखा था ससियो एकदम रूप गबरा चुप चलता ही ना आइबे का है मरत नहीं हुआ हाँ ये का देखा ये काम करा आ गाड़ी बुलावे एक लादा ले चला गाड़ी बुलाई ने तब का पता चला दारू नशा सारे कर गए भाई कुछ हो जाए तब तो सरवा हमका तुहे बतास कहूं और कुछ सा खा पी ले बे एक टंगिया में पकड़ा तो उठाई ले चलता कहां ले चल भाई ले चलो और जिते अरे सरवा धीमे रहा पकड़ देखा सरवा कितना पी ले बाटे अरे मोरे बाप रे एक ने ना हो एक बार से छोड़ देता देखा हो खा जाता भाई बात तो सही है के रोड पर लग लुक जाए ऐसे ले जाए चला एक ऐसे हां ऐसे चला चलबा तराठी मुगरा अरे उधर का शौक नहीं पीता हूँ गम बुलाने को। अरे अबे कब रे कब आए हम कब आए हैं हाँ हम तो कब गए हैं कब आए सही बताए सही बता थे कैसे एकदम इसे बुत भाई रे थे अरे बाबू मैं खोखी दवाई रखे हुए मैं खोखी आदमी पी ले खोखी दवाई रहा सर हाँ या देखा या देखो कि यहाँ क्या बाबू बुजुर्ग तो खोखी दवाई हमार पूरा बुजुर्ग तो हमार पूरा खाली आई दे पूरा भैया हाँ खाली आई दे हुए नहीं पता रहा बाबू तू दारू रखे है सर तो का हम बताए दवाई है हम अपन दवाई व्यवस्था करे रहे पूरा खाली कर दी है अरे हाँ तू का दारू सारू जब ना तुरे हजम होते कहे दारू पिए थे रे यार बाबू कहीं खोखी दवाई है मुझे पी ले समझ के अच्छा तोर बाबू गलती करे हमने तो हम का पता
जो सारे मेडिकल दवाई लेकर भैया जाएगा दवाई पे सही दी है दवाई तो दवाई दे, लेकिन तू खुद ही गलत करे है, ओकर दवाई बता सकती है खाइए। एक हजार दवाई पे सही दी है, खांसी आवत है। चलो ठीक है। हाँ चल फिर चल